तो हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं रिलीफ। ये जो इनहेलर का काम करता है, इसको हम खोल के नाक बंद होने से, एक नाक के बंद होने से दूसरे नाक को इधर टच करके, इसको इनहेलर कहते हैं। इसको यूज़ करने से हमारा जो नाक बंद हो जाता है, ठंडी लगती है, बहुत अच्छा काम करता है। इसको अच्छी वाला कंपनी का है और आप लोग एक्सपायरी डेट देखिए, कम से कम 22 एक्सपायरी डेट है। रिलीफ का काम करते हैं, बहुत अच्छा काम करता है। ये मेडिसिन बहुत अच्छा है। थैंक यू सो मच।